إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما برادران اسلام سب سے پہلے میں آپ کو اور اپنے آپ کو تقویٰ اور پرہیزگاری کی نصیحت کرتا ہوں کیونکہ تقویٰ اور پرہیزگاری یہ دین کی اساس اور بنیاد اور اعمال صالحہ کی قبولیت کی بھی بنیاد ہے. اللہ تعالیٰ نے تمام اولین و آخرین کو تقویٰ کی نصیحت فرمائی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں تقویٰ پر قائم کر دے, تقویٰ اور پرہیزگاری کے تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ماہ رمضان المبارک اختتام کی طرف رواں دواں ہیں اور ہم سب کے لیے سوالیہ نشان ہے کہ ہم نے اس مہینے سے کیا حاصل کیا. یقیناً کافی لوگوں نے, مرد و خواتین نے, جوان اور بوڑھوں نے, بلکہ بچوں نے اس مہینے کی قدر کی, اس کو غنیمت جانا, اس موقع سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کی. اللہ تعالیٰ ان سب کی یہ کوششیں قبول فرمائے اور جو کمی کوتاہی رہ گئی ہے اللہ تعالیٰ اسے معاف فرمائے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ مسلمانوں کی اکثریت ہمیشہ کی طرح غافل ہی ہے. جو بڑی محرومی کی بات, بڑی محرومی کی بات. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بعدا لمن وجد رمضان فلم یغفر له, اس شخص کے لیے اللہ کی رحمت سے دوری ہے جس نے ماہ رمضان پا لیا اور پھر وہ اپنے گناہوں کو نہ بخشوا سکا. جبریل امین نے اللہ کے حکم سے یقیناً ایسے شخص کے لیے یہی بد دعا کی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین کہی. اس سے بڑھ کر محرومی کیا ہے؟ بخشش, جو ہماری سب سے بڑی ضرورت ہے, کیونکہ ہم سر تا پا گناہگار. بخشش اور معافی تو انبیاء طلب کرتے تھے, صلحاء طلب کرتے تھے,
سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا تھا اگر میں شب قدر پا لوں مجھے محسوس ہو جائے کہ آج شب قدر ہے تو میں کیا دعا کروں، حالانکہ وہ قبولیت کی گھڑی ہوتی ہے، قبولیت کا موقع ہوتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم یہ دعا کرنا، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا. اے اللہ تو سراپا معافی ہے اور معاف کرنے کو پسند فرماتا ہے، مجھے بھی معاف فرما. ہمارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے استغفار کیا کرتے ہیں. صحابہ کہتے ہیں کہ بسا اوقات مجلس میں بیٹھے بیٹھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم استغفار شروع کرتے تو ہم گنتے تو 70 سے بھی اوپر تک ہم گن دیتے. ایک ہی مجلس میں 100 مرتبہ استغفار کرنے کا ذکر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا ہے. پھر ہم کس قدر محتاج ہیں اس بات کے کہ ہمارے گناہ معاف ہوں. اور ماہ رمضان کے یہ اعمال، روزہ، تراوی، شب قدر کا قیام، یہ تین اجر و ثواب کے ساتھ ساتھ گناہوں کی معافی کا بہت بڑا ذریعہ ہے. اور پھر سب سے بڑھ کر تو توبہ اور استغفار کا ہتھیار ہے جو ایک بہت بڑی اللہ کی نعمت ہے. یعنی یہ عجیب نعمت ہے، اللہ تعالیٰ توبہ کرنے پہ خوش ہوتا ہے، سبحان اللہ، اپنے بندے کی توبہ پہ خوش ہوتا ہے، فرشتوں کے سامنے فخر کرتا ہے. فرشتوں میرے اس بندے کو دیکھو، اس سے گناہ ہو گیا یا ہو گیا لیکن اس کو یہ معلوم ہے کہ اس کا ایک رب ہے، اور یہ بھی معلوم ہے کہ اس سے معافی مانگی جائے تو وہ معاف کر دیتا ہے. اس لیے یہ مجھے رب مانتے ہوئے اور میرے بارے میں یہ امید رکھتے ہوئے کہ میں معاف کرنے والا ہوں، میرے در پہ آ کے جھکا ہے، ہاتھ پھیلائے ہوئے ہے، اور دیکھو یہ کیسے رو رو کے توبہ کر رہا ہے. فرشتے تم گواہ رہو میں نے اس بندے کو معاف کر دیا. یہ تو ایسا عظیم عمل، اس سے تو ہر قسم کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. تو کتنے لوگ ہیں جو اس سے غافل ہیں. آج جمعہ کا دن ہے اور آج شاید صحیح معنوں میں مساجد میں حاضریاں ہیں. ابھی میں آ رہا تھا، انکل سری ہسپتال سے گزر رہا تھا، مارکیٹ کھلی ہوئی ہے، رش ہے خوب، ٹریفک جام ہے، کوئی پرواہ نہیں ہے کہ جمعہ کا دن ہے، جمعہ کی اہمیت ہے، خطبہ جمعہ ہم نے سننا ہے. یہ عام لوگوں کا حال. تو یقیناً پھر بڑی خوش نصیبی اور سعادت ہے آپ جیسے لوگوں کے لیے جنہیں اللہ تعالیٰ نے یہ توفیق بخشی. بس تھوڑا سا آپ بھی اپنا محاسبہ کریں، تنہائی میں بیٹھ کے سوچیں کہ یہ بخششوں کا مہینہ اور جہنم سے آزادی کا یہ مہینہ ہے کہ آپ کا دل گواہی دیتا ہے کہ آپ بخشش کے مستحق بن چکے اور جہنم سے آزادی آپ کے نصیب میں بھی آ چکی. چلو یقین نہیں، کوئی امید آپ کو بندھتی نظر آتی، پوچھ لیں اپنے آپ سے، ہمیں پتہ چل جائے گا ہم کس مقام پہ کھڑے. اس کی چھوٹی سی ایک معیار بتاتا ہوں، چھوٹا سا، اس لیے کہ بخشش وہ کام آئے گی جو ہمیشہ کے لیے بندے کے لیے حاصل ہو جائے، اور وہ شخص ہے جو نیکی پر قائم ہو جائے، عمل صالح اختیار کر لے، گناہوں کو چھوڑنے کا عزم کر لے،
और जहन्नम से आज़ादी उसी का मुकद्दर है जिसका खात्मा ईमान पर, जो दीन की मोहब्बत दिल में पाल ले, गुनाहों की नफरत दिल में पैदा कर ले और अपनी सबका बातिल रविश को छोड़ के नेकी और तकवा पर कायम हो जाए, तो उसके लिए है जहन्नम से आज़ादी। ये कैफियत आप और मैं क्या अपने अंदर महसूस करते हैं? अगर ये कैफियत भी महसूस करते हैं, आइंदा के लिए अपना लाही अमल आप पर वाज़े है। जिन आमाल को इख्तियार करके आपने गुनाहों की बख्शिश हासिल करने की कोशिश की है, जिस मेहनत को इख्तियार करके आपने जहन्नम से अपने आप को आज़ाद कराने की कोशिश की है, अगर इस पर आप कायम हैं और कायम रहने का आज़म है, तो तब तो आप उम्मीद रख सकते हैं कि आपकी बख्शिश पक्की है, आपकी जहन्नम से आज़ादी पक्की है, वगरना मेरा और आपका महज एक ख्याल है। इसलिए मेरे भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, अल्लाह ताला ने जिस राह पे आपको लगाया है ये मुबारक रास्ता है, सआदत का रास्ता है। यही हमारा मकसद हयात है, ये रब के साथ सच्चा ताल्लुक है, ये अंबिया का रास्ता है, सहाबा का रास्ता है, हर दौर के अल्लाह के वलियों और दोस्तों का रास्ता है। हम खुश नसीब हैं कि हम इस राह पे चलने की कोशिश कर रहे हैं, हम इस काफिले में शामिल हैं। अगर के पीछे पीछे आ रहे हैं तो फिर जिस रास्ते का आपने इंतखाब किया है ये मुबारक रास्ता है, ये जन्नत का रास्ता है, अल्लाह की रजा का रास्ता है, दरजात उला का रास्ता है, तो फिर इस पर दिल में खुशी महसूस कीजिए, अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए, अल्लाह ताला से इस्तेकामत की दुआ कीजिए। मुझे बताएं, एक मोमिन के लिए बख्शिश से बढ़कर कोई तोहफा है? जहन्नम से आज़ादी से बढ़कर कोई नेमत है? और ये महीना बख्शिश और जहन्नम से आज़ादी का महीना। याद रखें, अमल बहुत ज़रूरी है, ये इबादत बहुत ज़रूरी है, ये हमारा मकसद हयात है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बार बार तकवा और परहेजगारी का हुक्म दिया है। ये अमल तकवा है और पूरी पाबंदी के साथ अमल तकवा है, और अमल के साथ साथ गुनाहों से नफरत और दूरी और बचना, गुनाह हो जाए तो सच्ची तौबा करना, ये तकवा है। इसका अल्लाह ने हमें हुक्म दिया। कुरान में 10-20 जगह पर अल्लाह ताला ने या अय्युहल्लज़ीना आमनू कह के ईमान वालों को अहकामात जारी किए, ईमान वालों को हिदायत जारी किए, ईमान वालों को आर्डर जारी किए, अकीमुस्सलात, आतुज़्ज़कात। कहीं अहले ईमान की, अपने इबाद की, अपने नेक बंदों की सिफात बयान फरमाई। इसका माना यह कि इन सिफात को इख्तियार करना, इन इबादात को इख्तियार करना, इन अहकामात को इख्तियार करना हम पर ज़रूरी है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदख़ुलू फिस्सिल्म काफ़ा, ऐ ईमान वालों, इस्लाम में पूरी तरह दाखिल हो जाओ, पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। तो फिर जो राह आपने चुनी है ये सिर्फ चंद आमाल पर महदूद नहीं रहनी चाहिए, ये रोज़ा, तरावी, शब कदर, नमाज जुम्मा और बस। आज हमारी मस्जिद में नमाज जुम्मा में, फजर की नमाज में 2 सफ़े थे, जबकि इससे पहले 1 या 1.25 सफ़ थी, 2 से भी ज़्यादा अफराद थे 2 सफ़ों से, शायद ये समझ के कि जुम्मतुल वदा है। यानी नमाज के लिए आना अच्छी बात है, लेकिन ये नमाजों की हाजिरी और मस्जिदों की हाजिरी को इस तरह मशरूत करना कि जुमा जमात से पढ़ना है, बाकी नमाजें जमात से नहीं पढ़नी। जुम्मतुल वदा, जो आखिरी जुमा जिसको लोग जुम्मतुल वदा कहते हैं, कुछ शरी इस्तलाह नहीं है,
इसका रोजा लाजमी रखना है और इसमें तो लाजमी हमने पहुंचना है। आज यहां भी हाजिरी बड़ी भरपूर थी जब खुतबा शुरू हुआ, जबकि आम खुतबात में काफी जगह पीछे खाली होती। ये फर्क क्यों, ये फर्क क्यों? ऐसा कोई फर्क नहीं होना चाहिए। हम मजबूरी हो जाए जो हर एक के साथ लाहिक है तो अलग बात, अगर ना इससे बढ़कर कोई अमल नहीं है। ये अजर व सवाब का मामला है, अल्लाह की रजा का मामला है, मकसद हयात का मामला है, जन्नत के हुसूल का मामला है, जहन्नम से आज़ादी का मामला है, अल्लाह की मोहब्बत के तकाजों को पूरा करने का मामला है, अल्लाह के हुकूक की अदायगी का मामला है और अल्लाह ताला की नेमतों पर शुक्र गुजारी का मामला है। इस मामले में सुस्ती ना करें। आप क्या समझते हैं जो लोग मार्केटें खोल के बैठे हुए हैं और बड़े अकलमंद और दाना हैं, हमारी दुकानें मार्केटें बंद हैं तो सारे ग्राहक वहां हैं तो खूब कमाई कर रहे हैं। जो कमाई आप यहां आके कर रहे हैं इस कमाई का कोई मुकाबला नहीं। इन्नल्लज़ीना यतलून किताबल्लाहि व अकामुस्सलात وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً يَرْجُونَ تِجَارَةً لَّن تَبُورَ لِيُوَفِّيَهُمْ أُجُورَهُمْ وَيَزِيدَهُم مِّن فَضْلِهِ إِنَّهُ غَفُورٌ شَكُورٌ। अल्लाह ताला फरमाता है सूरत फातिर में, वो लोग जो अल्लाह की किताब की तिलावत करते हैं, नमाज कायम करते हैं और अल्लाह का दिया हुआ माल खूब खर्च करते हैं, जाहिरन भी और पोशीदा तौर पर भी, ये लोग हैं जो अल्लाह से ऐसी तिजारत कर रहे हैं जिसमें घाटे का कोई इम्कान नहीं। अल्लाह इनको पूरा पूरा अजर ही नहीं बल्कि बढ़ा चढ़ा कर मुनाफा और अजर अता फरमाएगा। अल्लाह ताला माफ करने वाला है और कदरदान है। इसलिए आप जो सौदा कर रहे हैं, आप जो तिजारत कर रहे हैं, इस जैसी कोई तिजारत नहीं। अमल बहुत जरूरी है। ऐसा भी अमानी अमानी अहले किताब मैं या मलसूअन युजज़ा भी वला यजिद लहू मिन दूनिल्लाहि वलिय्यन वला नसीरा वमन यअमल मिन الصالحات من ذكر او انثى وهو مؤمن فاولئك يدخلون الجنه ولا يظلمون نقيرا। ईमान वालों, जन्नत का दाखिला तुम्हारी ख्वाहिश पर नहीं और ना ही अहले किताब की ख्वाहिश पर मौकूफ है। जिसने गुनाह किए वो शिर्क हो, कुफ्र हो या फिस्क फजूर हो, उसको उसकी सजा मिलेगी और वो अल्लाह के मुकाबले में अपना कोई मुआविन और मददगार नहीं पाएगा जो उसके काम आ सके। और इसके बरक्स जिसने नेक अमल किए, वो मर्द हो या औरत हो, ईमान भी साथ हो, तो ये लोग तो जन्नत में दाखिल होंगे और इनके अमाल में कोई कमी नहीं की जाएगी। तो आप खुश नसीब हो कि आप इस हकीकत को जानते हो कि अमल जरूरी है, शरीयत पर अमल जरूरी है, अल्लाह की इबादत हमारा मकसद हयात है। आप इस नुक्ते को समझते हो, बड़े सआदतमंद और खुश नसीब हो। और वो लोग बड़े ही महरूम हैं जो अपने मकसद हयात को ही नहीं जानते। जिंदगी गुजारने का सच्चा सही और सआदत मनहज और तरीका ही नहीं समझते। शैतान की बातें उन पर फिट हैं। वलकद सद्दक अलैहिम इबलीस ज़न्नहु फत्तबूहु इल्ला फरीक मिनल मुमिनीन। शैतान ने जो कहा था, रब्बे बिमा अग़वैतनी लउज़य्यनन्न लहुम फिल अर्ज वला उग़वियन्नहुम अजमईन, ऐ अल्लाह आदम अलैहि सलाम की वजह से मैं गुमराह हुआ हूं, अब मैं औलाद आदम को ख्वाहिशात में मुब्तला कर दूंगा और मैं इन सब के सबको गुमराह करके रख दूंगा। इसने ये जो दावा किया था और ये जो ऐलान किया था, अल्लाह ताला फरमाते हैं वलकद सद्दक अलैहिम इबलीस ज़न्नहु फत्तबअहू। इबलीस का ये गुमान औलाद आदम के बारे में पूरा सही और सच साबित हो रहा है। फत्तबअहू, औलाद आदम शैतान की पैरोकार है। इल्ला फरीक मिनल मुमिनीन, मगर अहले ईमान जो तकवा और परहेजगारी पर कायम है।
शैतान यकीनन आपको भी रुकावटें डालता है, आपको भी ख्वाहिशात में मुब्तला करता है, आपको भी फराइज और वाजिबात और नफली इबादात से रोकता है, सदकात और खैरात से रोकता है, लेकिन आप इन तमाम शैतानी हथकंडों वसवसों साजिशों को पांव तले रौंदते हुए इस्लामी तालीमात पर अमल पैरा हैं तो आप बड़े खुश नसीब हैं। अल्लाह मुझे और आपको इस पाकीज़ा राह पर इस्तेकामत अता फरमाए। लेकिन मेरे भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, ये जो अमल की ज़िंदगी है, इबादत की ज़िंदगी है, नेकी की ज़िंदगी है, इसकी कबूलियत का भी हम एहतमाम करें और इस पर इस्तेकामत इख्तियार करने के बारे में सोचें। इसके लिए जो असास और बुनियाद है इस अमल की, उसे इख्तियार करें। कोई इमारत अगर बगैर बुनियाद के खड़ी कर दी जाए तो इमारत पायदार नहीं होती, और कोई ऐसा नहीं करता। जो ऐसा करता है वो बड़ा ही अहमक और बेवकूफ़ इंसान होता है। तो ये जो अमल की इमारत है, बिल्डिंग है, इसकी असास ईमान है, इसकी असास इखलास है, इसकी असास इत्तबाए सुन्नत है। ये तीन बुनियादी असासे हैं, ये अपने अंदर पैदा करें, सही मानों में पैदा करें। इस असास पर अमल है तो ये अमल पायदार है, आपको ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, खुद ब खुद खींचते चले जाएंगे। रमजान आएगा, आप रोजे शुरू कर देंगे, नमाज का वक्त होगा, आप नमाज के लिए दौड़ पड़ेंगे, हराम सामने आएगा, आप उसको छोड़ देंगे, हलाल थोड़ा ही होगा, आप उस पर इत्तफाक करेंगे। रमजान आएगा, आप तरावियां पढ़ना शुरू कर देंगे, शबे कदर ताक रातें आएंगी, आप उसमें इबादत शुरू कर देंगे। क्यों? इसलिए कि ईमान मौजूद है, इखलास मौजूद है। ये फायदा है इस्तेकामत। आज लोगों में इस्तेकामत क्यों नहीं है? आप देख लेना रमजान के बाद, अब फजर में जो हाजिरी है, रमजान के बाद भी देख लेना, आज जुम्मे में जो हाजिरी थी और रमजान के बाद भी देख लेना, दीगर मामलात में भी। ये इस्तेकामत क्यों नहीं है? ये दवाम क्यों नहीं है? ये हमेशगी क्यों नहीं है? इसकी वजह यह है कि बुनियाद मजबूत नहीं है। जब बुनियाद मजबूत नहीं है तो फिर बिल्डिंग गिर जाती है। अपनी बुनियाद मजबूत करें, ईमान, ईमान। आप ये अमल क्यों कर रहे हैं? इसलिए कि ये शरीयत की तालीम है। शरीयत अल्लाह का दीन है जो अल्लाह ने बनाया है, और अल्लाह के दीन पर अमल करना जरूरी है, यही निजात का रास्ता है। मैं अल्लाह के दीन में से किसी बात का इनकार नहीं कर सकता, किसी से रुगर्दानी इख्तियार नहीं कर सकता। ये जन्नत का रास्ता है, ये अल्लाह की रजा और मोहब्बत का रास्ता है, ये फराइज और वाजिबात हैं, ये अल्लाह की मोहब्बत के तकाजे हैं। ये ईमान हो, ईमान। जब ये ईमान होगा तो फिर ये अमल दायमी होगा, हमेशा का होगा। शरीयत की एक एक बात को मानना, ना कुफ्र हो, ना शिर्क हो, ना निफाक हो, ना शक और शुबह हो, अल्लाह रसूल की हर बात पर ईमान हो, न इसमें अकल परस्ती का दखल हो, न जाती राय का दखल हो, न जाती पसंद हो, ना पसंद का दखल हो, बल्कि तमाम बातिल नजरियात और अफकार जो माशरे में फैले हुए हैं उन सब से रूगर्दानी इख्तियार करें। आप देख लें, जो लोग ईमान में कमजोर हैं और शरीयत के एक हिस्से हदीस के मुनकर हैं, आप उनको बाअमल नहीं पाएंगे। मुनकरीन हदीस को बाअमल नहीं पाएंगे। और इसी तरह जो लोग शिर्क में मुब्तला हैं, उनको भी आप सही मानों में बाअमल नहीं पाएंगे। अक्सर मुशरिकीन बिल्कुल बेअमल हैं, वो अपनी शिरकियात को ही अपनी निजात की असास समझते हैं, कामयाबी समझते हैं कि हम तो बख्शे बख्शाए।
और जिनके दिल में दीन के बारे में जरा सा शक और शुबू आ गया, मुल्हिदाना नजरियात पढ़ और सुनकर मुल्हिदीन की मजलिसों में बैठ गए, अकल परस्तों की मजलिसों में बैठ गए, जो वो दीन के अकायद में शक को शुबा करके पूरे दीन को मशकूक बनाते हैं, फिर ऐसे लोगों में अमल नहीं होता, ना नमाज होती है, ना रोजा होता है, ना जक़ात होती है, ना अखलाकियात होती है, ना हलाल और हराम की तमीज होती है, क्योंकि असास नहीं है ईमान की। और ईमान की सबसे बड़ी जो असास है वो अल्लाह की तौहीद है। दीन का सबसे पहला नुक्ता, सबसे आखिरी नुक्ता, सबसे बड़ा नुक्ता वो अल्लाह की तौहीद है। बड़ी मारूफ हदीस है, अल ईमानु सित्ततुन व सब्उन शुबतुन अफजलुहा ला इलाहा इल्लल्लाह। ईमान के 70 से ज्यादा शोबे हैं और सबसे अफजल शोबा वो ला इलाहा इल्लल्लाह है। दीन इस्लाम के बुनियादी अरकान में पहला रुकन शहादत ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। ईमानियात में सबसे पहले अन तुमिना बिल्लाह, अल्लाह पर ईमान लाओ, और अल्लाह पर ईमान में सबसे पहली चीज अल्लाह की रुबूबियत और उसकी तौहीदियत को, तौहीद को मानना कि अल्लाह का कोई शरीक नहीं। आज ये ईमान कहाँ है? इल्ला माशाअल्लाह। दीन पर सही और कामिल ईमान नहीं, इनकार है, शक को शुभ है, तौहीद नहीं, शिरकियात में कौम पड़ी हुई है, कब्र परस्ती में पड़ी हुई है। अंबिया औलिया और बुजुर्गान दीन और आले बैत को अल्लाह का शरीक बनाया हुआ है, तो असास ही नहीं है। ये तौहीद अमल की कबूलियत की असास है। शिर्क का जर्रा आ जाए अमल बर्बाद हो जाते हैं। अल्लाह ने फरमाया कि अगर अंबिया जैसी अजीम जमात जो अमल में उम्मत के लिए नमूना थे और जिनके अमल मिसाली थे और ज्यादा थे, खूबसूरत थे, अगर इनसे भी शिर्क सरजद हो जाता तो इनके अमाल भी बर्बाद हो जाते। तो फिर हम ईमान की असास पैदा करें। और मैं अगर इस बात पर आप हजरात को मुबारकबाद दूं, बिलखसूस बिलखसूस हामिलीन किताब व सुन्नत, दाइयान तौहीद व सुन्नत, मसलक अहले हदीस से वाबस्ता लोग जिन्होंने किताब सुन्नत को असास और बुनियाद बना के अपने अकीदे और अमल की अपने आप को शिर्क से भी अल्हम्दुलिल्लाह बचा लिया है। आपके पास तो अमल की असास मौजूद है, अमल की बुनियाद मौजूद है, आप में अमल की सुस्ती क्यों आ गई? आप में अमल की सुस्ती क्यों है? आप में हलाल और हराम की तमीज क्यों खत्म हो जाए? आप क्यों गैर शरी उमूर के मुर्तकिब हों? इसलिए कि आप तो ईमान को कामिल रखते हैं, अल्लाह की तौहीद, अल्लाह की शरीयत को मानते हैं, अल्लाह से मोहब्बत करते हैं और सबसे बढ़कर मोहब्बत करते हैं, अल्लाह का डर और खौफ आपके दिल में है, क्यामत के दिन की जवाबदेही है, कुरान को भी मानते हैं, हदीस और सुन्नत को भी मानते हैं, पूरी शरीयत को मानते हैं, फिर अमल की सुस्ती क्यों है? फिर ये अमल के लिए ये दिन और ये महीने क्यों मुकर्रर कर रखे हैं? तो ये अमाल की असास है तौहीद ईमान। अल्लाह ने कुरान में दसियों जगह पे फरमाया, मन अमल सालिह मिन ज़करिन औ उन्सा वहुवा मोमिनुन, ईमान और अमल सालिह के साथ ईमान भी हो। ये फरमाया कि इन्नल्लज़ीन आमनू वअमिलुस सालिहात, पहले ईमान और फिर अमल सालिह। और ये ईमान का मुख्तसर तारुफ मैंने करा दिया, और इस ईमान की सही मजबूती और पुख्तगी कुरान मजीद की तिलावत से, रसूलुल्लाह की सीरत से, सहाबा किराम के मनहज से ईमान की सलामती और पुख्तगी हासिल होती है। फिर दूसरी बुनियाद इखलास है। आपका ये सारा अमल, ये सारी कोशिश, ये सारी जद्दोजहद इखलास पर मबनी हो, अल्लाह की रजा का हुसूल मकसद हो, अल्लाह ने जो अजर और सवाब के वादे कर रखे हैं उनका अल्लाह से उनकी तलब मुराद हो, उसमें दिखलावा ना हो, रियाकारी ना हो, वगरना अमल बर्बाद हो। आप नहीं जानते उस हदीस को, क्यामत के दिन सबसे पहले
जहन्नम की आग जिन लोगों से भड़काई जाएगी। इस हदीस के बजाहिर से यही मालूम होता है वो कोई यहूदी और ईसाई और हिंदू नहीं होंगे, मुसलमानों में से वो नालायक होंगे जिन्होंने अमल की बुनियाद तो खड़ी, अमल की इमारत तो खड़ी की थी, खूब खड़ी की थी, बड़ी बुलंद खड़ी की थी, लेकिन इखलास की असास नहीं थी, लिल्लाहियत की असास नहीं थी, अल्लाह की राह में दुश्मनों से दीन के गलबे के लिए लड़ा, खूब लड़ा, खूब लड़ा, खूब लड़ा, लेकिन मकसद शोहरत थी, मकसद रियाकारी थी, अपनी बहादुरी के चर्चे थे। एक ने अल्लाह के दीन की खिदमत की, तालीम व ताल्लुम से पूरी जिंदगी वाबस्ता रहा, खूब पढ़ाया, खूब तकरीरें की, खूब लोगों को फतवे दिए, लेकिन इस सारी मेहनत की, इतनी अजीम शान इमारत की असास रियाकारी थी, दिखलावा था, शोहरत थी। और तीसरा, जिसने सखावतों की मिसालें कायम कर दी, अल्लाह की राह में बंदों की खिदमत में, दीन की खिदमत में कोई रोक टोक नहीं थी, उसका हाथ खुला था, खूब और खूब खर्च किया, अमल की इतनी बड़ी अजीम शान इमारत खड़ी की, लेकिन असास में इखलास नहीं था, रियाकारी थी, मुझे लोग सखी कहें, मेरी सखावत के चर्चे हों। फिर अंजाम जानते, सबसे पहले इनको मुंह के बल घसीट के जहन्नम में डाल दिया जाए, जहां अमल की बहारों को देखकर खुशी होती है, जब ऐसी हदीसें सामने आती हैं तो अपने बारे में भी और अपने जैसे अमल की रगबत रखने वालों के बारे में दिल कांप उठता है कि कहीं इन बदनसीबों में हम न शामिल हो जाएं। इससे बड़ा खसारा कोई नहीं कि क़यामत के दिन आमाल को ज़ाया कर दिया जाए। वो मारूफ हदीस है ना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा था साहबा से, बताओ मेरी उम्मत का मुफलिस कौन है? साहबा ने कहा जिसके बाद दिरहम और दिनार नहीं है। फरमाया नहीं, मेरी उम्मत का मुफलिस वो है जो क़यामत के दिन आमाल के ढेर लेकर आएगा। अमल करने वालों, इन बातों को भी अच्छी तरह सुन लो, अपना भी अच्छी तरह मुहासबा करो, सिर्फ बद अमलों का मुहासबा ना करते रहो, अपना भी मुहासबा करो, अमलों का ढेर लेकर आएगा। लेकिन दुनिया में किसी को मारा होगा, किसी का माल खाया होगा, किसी की इज्जत को बर्बाद किया होगा, किसी को गाली दी होगी, हुकूक और इबाद पामाल किए होंगे, ये सारे मजलूम इसको घेर के पकड़ के अल्लाह के दरबार में ले आएंगे और फिर अदल और इंसाफ का तकाजा करेंगे। और फिर उस दिन जान छुड़ाने के लिए कोई दिरहम और दिनार नहीं, और उन जालिम मजलूमों की तरफ से माफी नहीं मिलेगी, फिर नेकियां दे के जान छुड़ानी पड़ेगी और नेकियां इस तरह बट जाएंगी। मुहासबा करो, कहीं आज की मेरी और आपकी ये नेकियां कल दूसरे ना लेके चले जाए, कोई दूसरा ना लेके चले जाए। दुकानदारी करते हो, मार्केटें चलाते हो, कारोबार करते हो, जो जमा पूंजी है उसकी हिफाजत करते हो, दुकान बंद करके आते हो, रकम लेकर आते हो, बैंक में रखते हो, घर में महफूज करते हो, मार्केटों की देखभाल के लिए चौकीदार मुकर्रर हैं, वगैरह वगैरह, तो अपने दुनिया के माल और मता के लिए इस कदर हिफाजत का इंतजाम करते हो, तो इन आमाल की जो आप मेहनत करते हो इसके लिए भी मेहनत करो कि ये महफूज हो जाए, ज़ाया ना हो जाए। इखलास की असास पैदा करो और इत्तबाए सुन्नत की असास पैदा करो। हमें अल्लाह ने इबादत का हुक्म दिया, हमें अपनी रजा के हुसूल का हुक्म दिया, लेकिन इसके लिए हमें पाबंद कर दिया अपनी शरीयत का, पाबंद कर दिया अपने रसूल का, नमूना और मिसाल बना दिया हमारे लिए अपने रसूल को। इसमें हम पर ये चीजें हमारी मर्जी पे नहीं छोड़ी कि बस मुझे राजी करके आओ जैसे राजी करके आओ, अमल करके आओ जैसे अमल करके आओ, मेरी इबादत करो जैसे करो, नहीं, बल्कि अल्लाह ताला ने हमें अपनी शरीयत का, अपने रसूल का पाबंद कर दिया। आज इस हवाले से भी उम्मत की अक्सरियत
यानी अगर आप कैटागरी बनाते चले जाएं, इस तरह तकसीम करते चले जाएं, तो खालिस बंदे आटे में नमक के बराबर भी नहीं रहते। कितने हैं जो ईमान से महरूम हैं, कितने हैं जो इखलास से महरूम हैं, और अक्सरियत है जो अपनी इबादात में, अपने मामलात में इत्तबाए सुन्नत से महरूम है। बाकी जो बचते हैं खालिस बंदे खालिस, वो आटम में नमक के बराबर भी नहीं। पता नहीं हम में से कितने हैं जिनके दिलों में इल्हाद और जिंदगीयत है, कुफर और निफाक के हैं। पता नहीं कितने हैं जिनके दिलों में इखलास नहीं है। तो फिर ये अमल तो जाया हो गया। मैं कोई आपको मायूस नहीं कर रहा, बल्कि नसीहत कर रहा हूं, खैरख्वाही कर रहा हूं, इत्माम हुज्जत कर रहा हूं। माशाल्लाह माशाल्लाह, आप लोग अमल करते हो, खूब अमल करते हो, बड़ी आलीशान बिल्डिंग, ऊंची बुलंदोबाला बिल्डिंग बना रहे हो। अमल की बुनियाद भी रखी है कि नहीं रखी? बुनियाद भी मजबूत डाली है कि नहीं डाले? सरिया भी मजबूत डाले कि नहीं डाला? ये भी कुछ किया है कि नहीं किया? अगर किया है, आपका दिल गवाही देता है, ईमान है। कुफ्र शिर्क और निफाक नाम की, शक और शुभ, जिंदगीयत और इलहाद नाम की कोई चीज नहीं है। इखलास है, रियाकारी और शिर्क नाम की, रियाकारी और दिखलावा नहीं है। और पूरी कोशिश है कि मेरा अमल अव्वल से लेकर आखिर तक अल्लाह के रसूल सस्तम की तालीमात के मुताबिक हो। इसमें कोई तकलीफी बंधन नहीं है, कोई जाती पसंद होना पसंद नहीं है, कोई पीरी मुरीदी का चक्कर नहीं है, कोई देखा देखी की बात नहीं है, सिर्फ और सिर्फ इत्तबाए सुन्नत है। अगर ये तीन असासे मौजूद हैं, मैं ऐसे लोगों को मैं क्या कहूं, ये मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं, खुश नसीब हैं, करीम हैं, करीम इस पूरी इंसानियत का खुलासा है, इबादुर रहमान है। इन्हीं लोगों के लिए आसमानों में अल्लाह के ऐलान होते हैं, जिब्राइल इन्हीं उहिब्बु फुलानन फअहिब्बहू, जिब्राइल मुझे अपने फलां बंदे से मोहब्बत है, उससे मोहब्बत करो, और जाकर सारे फरिश्तों में ऐलान कर दो। अपने आप को इस काबिल बनाओ, ये अजीम और बहुत ऊंचा मकाम है, इस काबिल बनाओ। तो ये अंबिया का रास्ता है, जिस रास्ते पे मैंने और आपने इंशाअल्लाह ताला चलना है, हमारी सआदत की बात है। बहुत कुछ मजीद बतौर नसीहत के कहा जा सकता है, इसी पर इक्तफा करता हूँ। अल्लाह ताला हमें जो बकिया दिन इस महीने के बाकी रह गए हैं, अल्लाह ताला उन की कदर की तौफीक अता फरमाए। जो नेकियाँ आप कर रहे हैं, ये नेकियाँ छोड़ने की नहीं। नमाज कोई छोड़ने का अमल है कि आप रमज़ान के बाद छोड़ दें? कुरान छोड़ने की चीज़ है कि रमज़ान के बाद छोड़ दें? रोज़ा छोड़ने की चीज़ है? जिस रोज़े को अल्लाह फरमाते फ़इन्नहु ली वा अना अजज़ी भी, ये मेरा है, मैं इसकी जज़ा दूंगा। जो गुनाहों से ढाल है, क़ियामुल लैल कोई छोड़ने की चीज़ है? सहरी का वक़्त अजान से नमाज से आधा घंटा पहले उठ जाएं, कुछ रकात पढ़ लें और तनाई में अल्लाह के साथ लो लगा लें। अल्लाह खुद फरमाते हैं, हल मिन मुस्तगफिरिन, हल मिन मुस्तशफिन, हल मिन मुस्तरज़िकिन। अल्लाह खुद बुलाता है, बख्शे चाहिए तो आ जाओ, रिज्क चाहिए तो आ जाओ, शिफा चाहिए तो आ जाओ। दुआ की कबूलियत का वक़्त है। अपने आप को इससे महरूम करने के हम मुतहम्मिल हो सकते हैं? ये चीजें छोड़ने, अल्लाह का घर ये छोड़ने के लायक है? अपने घरों को छोड़ते हो, अपनी दुकान को छोड़ते हो, अपने दोस्तों को छोड़ते हो? अगर दुकानों के साथ ताल्लुक दायमी है, घरों के साथ ताल्लुक दायमी है, बीवी बच्चों के साथ ताल्लुक दायमी है, दोस्तों के साथ दोस्तियां दायमी हैं, तो फिर ये ताल्लुक को भी दायमी ताल्लुक बनाओ। अब जुड़ जाओ मस्जिदों के साथ, कुरान की तिलावत के साथ, सदकात और खैरात के साथ, ये अमल दायमी बना लो। अल्लाह ताला ने कुरान में इसी का हुक्म दिया है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्मि काफ्फा वला तत्तबिउ खुतुवाति शैतान
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اے ایمان والو اللہ سے ڈر جاؤ جتنا ڈرنے کا حق ہے اور نہ تم پر موت آئے مگر مسلمان ہو کر. مسلمان ہو کر مرنا ہے, مسلمان ہو کر وہی مرتا ہے. ایمان کی حالت میں اسی کا خاتمہ ہوتا ہے جس کی زندگی ایمان اور اسلام کی ڈگر پہ چلتی ہے. انما الاعمال بالخواتیم, اعمال کی قبولیت کا مدار تو خاتمے پر ہے. خاتمہ کیسے ہوتا ہے پھر دیکھا جائے گا عمل ہیں. خاتمہ اچھے عمل پر ہے تو یہ عمل کام آئیں گے. خاتمہ اگر شرک پہ, کفر پہ, نفاق پہ یا اللہ کے غضب کے عمل پر ہے پھر یہ نیکیاں کس کام کی. تو اگر اچھے عمل کر رہے ہوں تو اپنے خاتمے کی فکر کرو, خاتمے کی. ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا, وہ لوگ جنہوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے پھر اس پر استقامت اختیار کرتے ہیں. کب تک؟ موت تک. تتنزل علیہم الملائکہ, پھر موت کی گھڑی آتی ہے, اس وقت تک دین پر قائم رہتے ہیں تو فرشتے بشارتیں لے کر آتے ہیں. کتنی آیتیں قرآن میں موجود ہیں. اس لیے یہ عمل عارضی نہیں ہے, یہ عمل کی زندگی, فرائض اور واجبات پر عمل کی زندگی, گناہوں سے بچنے کی زندگی, اللہ کی محبت کی زندگی, مسجدوں سے تعلق کی زندگی, قرآن سے تعلق کی زندگی, یہ ایک دائمی عمل ہے. یہ ہمارا مقصد حیات ہے, یہ پرسعادت منہج حیات ہے. اللہ پاک مجھے اور آپ کو استقامت عطا فرمائے. اس کے لیے ہمیں اللہ تعالیٰ سے قبولیت کی دعائیں بھی کرتے رہنا چاہیے اور ہدایت پر جمے رہنے کی دعائیں بھی کرتے رہنا چاہیے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. اے اللہ ہدایت کو عطا کرنے کے بعد ہمارے دلوں کو کسی کجی اور ٹیڑھ پن میں مبتلا نہ کر دینا. یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, یا مصرف القلوب صرف قلبی لا تعتک. اے دلوں کو پھیرنے والے اللہ میرے دل کو اپنی اطاعت پہ جما دے, اور اے دلوں کو پھیرنے والے اے اللہ مجھے اپنی اطاعت پہ لگا دے. اللہ سے یہ دعائیں بھی کرتے رہنا چاہیے. اقول قولی ھذا واخر دعوانا الحمد للہ.